Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back to Legal Matters. We were just discussing some of the legal issues and we're going to carry on with this. Your calls coming in. Aapke jo call hain, please unhe jari rakhein. We couldn't really take calls in during the break time, but jo bhi hamare thoda sa interval hua tha, to aap zarur hame call karein. We'll be more than happy to give you the generic information. Khali, let's just begin by jo ek do call aaye the, jo Ashraf sahab ki call aaye the. Pending application, now wo keh rahe 4th of January tak unhone keh raha jo aap aa jana tha. Let's just talk about that. जी, उसमें यह है कि हो सकता है कि जो कॉम्प्लिकेटेड केसेस होते हैं उसमें दे टेक लॉन्गर. उसमें हो सकता है कि पता नहीं, मुझे तो पता नहीं सर्कमस्टांसेस, हो सकता है कि कोई इशू हो जिस पे वो इंक्वायरी कर रहे हों, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हों, कोई ना कोई देर मस्ट बी समथिंग, सम रीज़न जिसकी वजह से वो डिले कर रहे हैं. तो यही है कि बस इंतज़ार करें या फिर ये है कि वो रिमाइंडर भेजें उनको. I think you can ask for status update from his solicitors. जी जी, सोलिसिटर जो हैं वो अपडेट रिक्वेस्ट कर सकते हैं. उसमें यह है कि वो उनको दे सकते हैं कि जी जनरली स्पीकिंग इज इनका एप्लीकेशन तो ये था स्पाउस वीज़ा के, देयर मस्ट बी डूइंग सम. अक्सर ये है कि मुझे नहीं समझ आ रही कि अगर वो दोनों पार्टीज बांग्लादेश से हैं तो फिर उन्होंने क्यों इंटरव्यू के लिए इनको कॉल किया, क्योंकि अगर सेम कल्चर हो, सारा कुछ सेम है, आपका जो डाउट ही क्रिएट होती है ना. उसमें ज़्यादातर इंटरव्यू वहाँ पर करते हैं, यहाँ पर वो आप बाहर जाके किसी से शादी कर रहे हैं जैसे कि आपकी इंटरव्यू करो, कॉल आ रही है, शामिल करते हैं. वेलकम बैक टू द मैंने. हेलो, वेलकम टू द प्रोग्राम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. हु इज कॉलिंग एंड फ्रॉम वेयर? आई एम कॉलिंग फ्रॉम स्कॉटलैंड. माय नेम इज ताहिर. ओके ताहिर, वेलकम टू द प्रोग्राम. एंड कैन वी हैव योर क्वेश्चन प्लीज? यस, आई हैव गॉट अ कपल ऑफ क्वेश्चंस फॉर यू. फर्स्ट वन इज माय आई गॉट अ ह्यूमन राइट्स क्लेम. ओके. आउटस्टैंडिंग ऑलमोस्ट फॉर अबाउट 3 इयर्स नाउ. ओके. My son is actually he's been living here in the UK for over 8 years now. Yeah. The Home Office last year in December they refused a case, and saying that your son has not been here for 7 years. That's why you don't come in under that category. Okay. Well, I wrote a letter to them and then explained them that he is actually, it's been that long time, and he's been living here for quite a long time now. So they accepted that mistake and then wrote me a letter back, actually to my solicitor. Okay. And said that, yeah, we accept our mistake and we take our decision back, and we will get back to you in about 3 years. Sorry, 3 months. Yeah. So it's not been 3 months now. It's going to be just about next month. Okay. My first question is, shall I get in touch with them and ask them that is my case still there, or should I just wait for the right time? Okay. And another question is, my wife's brother-in-law, he's married to a European girl, and he's got a status now here in the UK, and he's asked me that. In the form, if there's a question that he can add his family members to get a status. So is there any chance for me in there as well? Okay. Or those are two questions, to include that. Yeah. Okay then. Yeah. Oh yeah. Okay. Thank you very much. What other family members? Hello, Tariq, are you still there? Yeah. What other family members? Can you just say, my colleague just wants to know, what other members of family you've been talking about? I didn't get you. What sort of family members you're talking about? No, you said that can they include his family members? Yeah. No. It's basically in his. He says that he can include his family members, like his. He's my wife's brother. So obviously, my wife is his, a blood relation. So he can include them into his status, or if he wants to, inform the Home Office that my sister is living in here. So I was just asking, is there a chance if he does that? So do we get any sort of a status here in the UK through that, or we don't? Right. So he's married to EU citizen. EU citizen, European girl. Yeah. Yeah. Okay. Okay. We understand that. Yeah. Thank you. Yes. Take it out. Okay. Thank you very much for your question. Let's get another call coming in. Hello, welcome to the program. I think Galat calling Ari, and we're not. Our political program near this is Legal Matters. Hello, welcome to the Legal Matters. Yeah. Hi. How are you? Are you all right? I'm okay. And who's calling? And what can we have your question? Yeah.
Yeah, this is Iqbal from Birmingham. I would like to have just two quick questions. One is, could you tell me what is the response time normally after the biometrics and from the response from the Home Office? Yeah, okay. Two is, I would like to know what form exactly is required for the 7-year application, please. Thank you. Welcome. Okay, call Galari Sachamagarde. Hello, welcome to the program. Hello. Hi, welcome to the program. Who's calling and from where? Hello, hi there. I'm Mr. Vaseem Abbas speaking, and I'm calling from Slough. Okay. So, मुझे थोड़ी सी advice चाहिए थी. जी बोलें. मेरे अपने case के बारे में. जी. वो ये था कि मेरा case जो था मैंने शादी की application submit की थी जो कि बाद में refuse हो गई. ठीक है, उसमें जो एड्रेस था एक तो वो गलत था और दूसरा वो बाय मिस्टेक जो है ना सोलिसिटर ने गलत एड्रेस लिख दिया और दूसरा जो था क्या नाम है था उसके ऊपर जो एम्प्लॉयर की स्टैंप थी वो सेंसबरी में काम करती तो वो एम्प्लॉयर ने जो स्टैंप लगाई वो स्टैंप उसने दूसरी ब्रांच की लगा दी थी बाय मिस्टेक वो शफल हो गई थी. Okay. तो ये प्रॉब्लम हुई थी और उन्होंने रिफ्यूज कर दिया. ठीक है, अभी फिर बाद में क्योंकि मेरे वो यूरोपियन नेशनल थी. ठीक है, और मेरे यहाँ पे वो स्टे हो चुका था. ठीक है, मैं स्टूडेंट आया था तो मैंने जो है ना अपनी वो रिफ्यूज कर दिया उन्होंने. ठीक है, E1 और E2 की मैंने एप्लीकेशन सबमिट की थी. Okay. क्योंकि उन्होंने रिफ्यूज कर दी. फिर उसके बाद अभी मैंने जो है ना वो अपील में सबमिट की है. ठीक है, तो क्या ये अपील मेरे लिए बेटर रहेगी कि मेरे लिए अपील में वो जो भी मेरी मिस्टेक्स हुई हैं ठीक है उसको कंसीडर कर सकते हैं दोबारा से या कि मुझे नहीं. ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आपका क्वेश्चन हमारे पास आ गया. इंशाल्लाह आप प्रोग्राम वॉच कर आपको जवाब देंगे अपने क्वेश्चन प्रोग्राम जवाब देंगे. थैंक यू फॉर योर कॉल. Can I just go back to them, some of the questions? Jo, Ashish saab ka to bata diya, explain kar diya, he needs to wait and get status updates on that one. But let's just talk about the lady jinki call ID, shadi jinki refuse, or share marriage, the one, you know? Let's talk about it. Share marriage. Nein, nein, mera khayal unka jo hai, nahi, maine pucha tha, wo appeal jo hai, unki refuse ho gayi hai, aur wo pooch rahi thi ke next ke option hai. Yeah. अगर तो फर्स्ट ईयर ट्राइब्यूनल से अपील रिफ्यूज हुई है तो वो फिर एरर ऑफ लॉ पे. बट इट सेड इज अ शेयर मैरिज ऑन अ दैट्स व्हाट शी सेड. नहीं नहीं, मेरा ख्याल वो कह रहे हैं कि वैसे ही उन्होंने रिफ्यूज किया, शेयर मैरिज नहीं कह रहे थे. मेरा नहीं ख्याल, वो यही उन्होंने क्वेश्चन था कि नेक्स्ट क्या ऑप्शन है अपील. देन फिर द इफ इज दैट्स हाउ इट सेज अ गुड व्यू ऑन दैट बेस इफ इज देखे व्हाट वी हैवंट गॉट इज द जजमेंट. नहीं नहीं, मैं सिर्फ प्रोसेस. Yeah, let's just go look into two ways. जी जी. अगर शेयर मैरिज है, then obviously is जी है, वो तो डिफरेंट इशू है. पता नहीं किस बेसिस पे हुआ है, लेकिन अगर अपील रिफ्यूज हो गई है तो फिर आपके पास ऑप्शन है कि आप इसको एरर ऑफ लॉ पे यू कैन मेक एप्लीकेशन टू द फर्स्ट ईयर ट्राइब्यूनल. उसके बाद एक और आपको राइट ऑफ अपील होता है, वो अपर ट्राइब्यूनल में होता है. अगर वो रिफ्यूज हो जाए तो उसके बाद आप हाई कोर्ट में जेआर कर सकते हैं. Khalid, we'll come back to that. मैंने कॉल आ रही है, शामिल करते हैं. हेलो, वेलकम टू द प्रोग्राम. कौन कहाँ से? शाहजाद. आई डोंट अंडरस्टैंड ये एग्जैक्टली जस्ट टाइम वेस्टिंग के लोगों की जो क्वेश्चंस है और कॉलें आ रही हैं उनको डिस्टर्ब कर रहे हैं. इट डजंट रियली मैटर. अब जो ताहिर साहब की जो कॉल आई थी, लेट्स जस्ट गो ऑन बेसिस ऑन ह्यूमन राइट्स. ही वाज सेइंग अबाउट उन्होंने होम ऑफिस वालों ने एक्सेप्ट कर लिया 7-year rule. जी जी, वो पूछ रहे थे कि मेरा ख्याल 3 माह का कहा था, अभी 2 माह हुए हैं, क्या करना चाहिए? वेट करना चाहिए? दूसरा उनका क्वेश्चन ये था कि ब्रदर इन लॉ जो है ना मैरिड है, EU सिटीजन, क्या वो इन्फॉर्म करें? अगर ये इन्फॉर्म करें कि वो उनका ब्रदर इन लॉ जो है मैरिड है टू EU सिटीजन, मेरा ख्याल वो इतना नहीं फायदा होगा क्योंकि वो खुद डिपेंडेंट है, वो खुद उसने शादी की हुई है. अगर ये उनका भाई अगर EU सिटीजन होता तो फिर ये हो सकता था कि उनके डिपेंडेंट बन सकते. डिपेंडेंट ऑन द यूरोपियन वाइफ. या या, तो इतना इनको इट्स नॉट गोइंग टू मेक अ ह्यूज डिफरेंस. बट आई थिंक ही शुड. लेकिन आप बता सकते हैं कि जी मेरी फैमिली है UK में, तो उस पे ये है कि ह्यूमन राइट्स की बेसिस पे उन्हें फर्क पड़ता है. शुक्रिया, कॉल आ रही है, इससे शामिल करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कौन कहां से? जी मोहसिन बोल रहा हूं. अच्छा, वेलकम टू द प्रोग्राम जी. आप क्वेश्चन बताएं मोहसिन साहब.
जी मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आई गॉट माय आईएलआर आफ्टर द असाइलम स्टेटस ओके आफ्टर 5 इयर्स असाइलम स्टेटस आई गॉट माय आईएलआर ठीक है आपका नेक्स्ट टू गो डिड आई नीड टू गो फॉर इंग्लिश टेस्ट एंड लाइफ इन द यूके फॉर द नेशनलिटी व्हेन इट्स टाइम इज ड्यू ठीक है सिंपल ये क्वेश्चन है बिल आपको जवाब देंगे प्रोग्राम वॉच करें मोहसिन साहब थैंक यू फॉर योर कॉल दिस इज अ स्ट्रेट फॉरवर्ड वन लेट्स जस्ट गो ये तो क्वेश्चन लेट्स जस्ट गो फॉर दैट मोहसिन वन ही इज गॉट असाइलम जी ऑन द बेसिस ऑफ इनडेफिनिट लीव नहीं इससे पहले भी क्वेश्चन है ये इससे पहले जो दे विद आंसर नो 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 व्हिच वन ये पहले था नंबर 4 या के जो वो आप बायोमेट्रिक के बाद रिस्पांस टाइम कितना है नहीं कितनी देर के बाद जो है ना वो रिस्पांस दे देते हैं या वो तो अपने इकबाल साहब की जो जी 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 उसका ये है कि ये तो कहना बड़ा मुश्किल है डिपेंड करता है डिफरेंट केसेस पे कि कई केसेस आते होते हैं कि वो इतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं होते कई केसेस कॉम्प्लिकेटेड होते हैं तो लिहाजा ये कहना बड़ा मुश्किल है कि वो कितना टाइम लेते हैं डिपेंड करता है ईच एप्लीकेशन पे दूसरा उनको क्वेश्चन ये था कि वो 7 ईयर जो पॉलिसी है उसके लिए कौन सा फॉर्म चाहिए उसके लिए एफएलआर एफपी फॉर्म है फॉर द 7 ईयर ही कम्स अंडर दैट वन जी कॉल लेट मी जस्ट गेट दिस कॉल हेलो वेलकम टू लीगल मैटर्स हेलो हेलो वेलकम टू द प्रोग्राम कौन कहां से मैं डॉक्टर बोल रही हूँ वो भाजपा मैं पहले भी कह लूँ क्या हमारी शाइन मैरिज नहीं है हमारी जेन्युइन मैरिज है ओके ठीक है 3.5 years हो गए अपील का राइट मिला सर जब पहले उन्होंने एप्लीकेशन रिफ्यूज करी थी अपील पर मैंने कहा था बस मेरे हस्बैंड को गड़बड़ हो गई थी और क्वेश्चन है कुछ मैं अपनी फैमिली से मिलती नहीं मेरे यहाँ के वहाँ फैमिली से क्या तलक है फैमिली से कोई तलक नहीं है अगर आप नहीं ये तालिक नहीं भाई जन उन्होंने इमिग्रेशन ऑफिसर ने मेरे हस्बैंड से मेरी फैमिली के नाम पूछे थे कौन कितनी बहन है कितने सिस्टर्स है कितने ब्रदर्स है मेरे भाई मेरे हस्बैंड ने 10 बोल दिया भी उसके दो भाई है दो सिस्टर्स है उन्होंने नेम पूछे थे इसको लैक ऑफ नॉलेज या लैक ऑफ नॉलेज है जी जी जैसे मैंने पहले कहा कि आप एरर ऑफ लॉ पे कर सकते हैं डिपेंड करता है उसमें जज ने कोई मिस्टेक की है कि नहीं की इसके बाद ये है कि आप जेआर कर सकते हैं आप फ्रेश एप्लीकेशन भी कर सकते हैं दोबारा उसको दोबारा से सही तरीके से जो मिस्टेक आपने की है मेक श्योर करें कि वो फ्रेश एप्लीकेशन इसलिए नहीं कर सकती मैं 30 आवर्स काम कर रही हूँ मेरे एवरेज वेज है 15,000 है ना ओके देयर इज नॉट अ ह्यूज डिफरेंस आई एम श्योर यू कैन अर्न अनदर 3-4 grand आप सिस्टर वॉच द प्रोग्राम आपको हम ये बताएंगे दैट वी लाइक टू हेल्प यू आप हमें ईमेल भेजें वी नीड टू लुक एट योर फैक्ट्स जो ने आपने जो मेंशन करा था होम ऑफिस वालों ने जो लिखा है लैक ऑफ नॉलेज वी नीड टू जस्ट लुक एट फिर आपको गाइडेंस दे सकते हैं कॉल आ रही से शामिल करते हैं हेलो वेलकम टू द प्रोग्राम वर्क साहब कौन कहाँ से जी मैं आमिर बात कर रहा हूँ मैनचेस्टर से जी आमिर साहब आप अपना सवाल बताएंगे जी मेरा केस है इमिग्रेशन ने रिफ्यूज कर दिया था एप्लीकेशन मेरी वीजे की मेरा फैमिली राइट्स और ह्यूमन राइट्स आर्टिकल के तहत मैंने केस किया था तो उसके बाद मैंने कोर्ट में जब केस प्रोसीड किया तो कोर्ट में जज ने मेरे हाथ में फैसला दे दिया उन्होंने मेरी फेवर में मेरी अपील को अलाउ कर दिया लेकिन इस बात को 3-4 हफ्ते होने को है लेकिन इमिग्रेशन ने मुझे कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया आपका क्वेश्चन आगे थैंक यू फॉर कॉल आमिर साहब एक और कॉल आने से शामिल करते हेलो वेलकम टू द प्रोग्राम हेलो दिस इज क्रेजी राइट लेट्स जस्ट मूव ऑन क्वेश्चन इकबाल साहब का तो कॉल हो गई थी व्हाट अबाउट मिस्टर अब्बास जो थे वसीम अब्बास GFLRM जो था जी उसमें शादी की थी एड्रेस रॉन्ग एड्रेस है ये EU सिटीजन से की थी एम्प्लॉय स्टैंप भी गलत है दिस एरर्स ऑफ एरर्स यहां हुई उसमें ये है कि वो पूछ रहे हैं कि अपील करूं या फ्रेश करूं क्योंकि मेरे पास तो नहीं है जो उन्होंने लिमिटेड इंफॉर्मेशन है डिपेंड करता है कि अगर तो आप कोर्ट अगर आप कोर्ट में जाएं अगर तो आप चीज़ें जो है ना एक्सचेंज कर सकते हैं और जज को अगर सेटिस्फाइड कर सकते हैं तो फिर आप अपील करें अगर नहीं कर सकते तो फिर बेहतर यही है कि आप फ्रेश एप्लीकेशन कर दें क्योंकि अगर जज ने कोई ऐसी चीज़ आपके अगेंस्ट लिख दी तो फिर होम ऑफिस जो है ना वही चीज़ जो है ना वो आपके खिलाफ़ यूज़ करता है इन द फ्यूचर
तो अगर आपके ख्याल में ये बेस्ट यही है कि आप किसी इमिग्रेशन लॉयर के पास जाएं, उसको अपना जो है ना डिसीजन दिखाएं, अगर तो वो समझता है कि वाकई ये अपील हम विन कर सकते हैं तो फिर अपील करें, अगर अदरवाइज मैं तो यही कहूंगा कि फ्रेश एप्लीकेशन कर दें। कॉल आ रही है, शामिल करते हैं। हेलो, वेलकम टू द प्रोग्राम। Hello, who's calling? And can we have your question, please? Is it English or Hindi? I think calls, I see, I only had one or two. They're not really relevant to our program. आपको यही कहेंगे लोगों से, प्लीज़ आप अपना भी टाइम वेस्ट नहीं करें, ना व्यूज़ का टाइम वेस्ट करें ना हमारा, तो आप कॉल अपनी रेलिवेंट रखें, बिकॉज इट्स टू डू द लीगल शो एंड वी नॉट डिस्कसिंग एनीथिंग अदर देन लीगल मैटर्स। खाली लेट्स जस्ट गो ऑन टू दैट क्वेश्चन जो था अभी, ये जो अभी डिस्कशन में जो चल रहे थे अपने मिस्टर अब्बास का, ये हमने उनको एक्सप्लेन कर दिया, आई डज अ फ्रेश एप्लीकेशन और ही गोज विद द एविडेंस टू शो दैट इज एन एरर। जी जी बिल्कुल ना, इस तरह करके, और अगर इनकी इंफॉर्मेशन होगी तो ये अपने वकील से बात करें, या अगर वो चाहते हैं वी कैन हेल्प हिम एंड वी कैन गाइड हिम थ्रू इफ ही गिव्स द डिटेल्स। जो आमिर साहब की जो कॉल आई थी, ह्यूमन राइट्स पे उनको अलाउ कर रहे हैं, इज ओनली बीन रिसेंटली आई थिंक इन इट्स टाइम। ये मोहसिन छोड़ गए हैं। या एक मिनट मैं कॉल ले लूँ। हेलो, वेलकम टू द प्रोग्राम। हेलो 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 जी, वेलकम टू प्रोग्राम। कौन कहाँ से? मैं जी लीड से खालिद बोल रहा हूँ जी। ओके, क्वेश्चन मेरा ये है कि मेरे मुझे 5 साल हो गए हैं यहाँ पर आए हुए। ठीक है, तो बच्चे हैं मेरे तीनों यहाँ पर ही, यानी कि क्लासेस यहाँ पे ही उन्होंने शुरू की हैं, पढ़ना यहाँ पर ही शुरू किया है, तो कितने साल के बाद बच्चों को यहाँ की नेशनैलिटी मिल जाती है? नेशनैलिटी जी जी ठीक, 5 साल आपको गए, और आपको आपका स्टेटस क्या है? मैं तो स्टूडेंट वीजे पे आया था ना, तो अब तो टीयर 2 पे हूँ। ठीक ठीक, जब तक अच्छा चलो ठीक ठीक है, और आपके चलो देते हैं जो खाली साहब जी जी। ओके ठीक है, तो आपको टीयर 2 पे कब गए, वहाँ लूँगी बिना अच्छे से। हेलो खाली साहब, इज गम, चलो let's get in another call coming in, so lady hello, welcome to legal matters, hello, main baat kar sakti hu imran rashid sahab se? aap baat kar rahe hain, your own program, aap live on air, aap kaun bol rahe hain, kya question hai aapka? mera ye question hai ki mujhe 15 saal ho gaye yahan rehte hue, aur mere paas 3 saal ka visa hai, theek hai, aur wo kya aapke liye open hai ki aap dobara apply kare? ठीक है, तो मैंने INR के लिए बहुत कोशिश की, लेकिन वो कह रहे हैं कि आप फर्दर 3 साल का अप्लाई दोबारा करें, तो कोई गुंजाइश हो सकती है कि कोई, मेरा एक बेटा ब्रिटिशर हो चुका है तो यहाँ बॉर्न हुआ है। ठीक है, अभी आपके पास डिस्क्रेशनरी लीव है? जी मेरे पास डिस्क्रेशनरी लीव है। अच्छा ठीक है, एक साल आपका एक बेटा यहाँ बॉर्न हो चुका है, ब्रिटिश हो चुका है, ब्रिटिश हो गए, फाइन, और दूसरा ओके ठीक है, दो बच्चे और 18 है जिन्होंने नर्सरी से यहाँ पढ़ा है। ओके ठीक ठीक है, ओके सिस्टर आपको जवाब दे दें, बहुत बहुत शुक्रिया। ओके खाली लेट्स जस्ट गो बैक, जो आमिर साहब की जो कॉल थी आर्टिकल 8 ही वाज टॉकिंग अबाउट, इट्स बीन अ लॉन्ग, मोहसिन साहब आप मिस कर गए, नहीं मोहसिन साहब के आई थिंक वी आंसर दैट, चलो लेट्स गो ऑन दैट, मोहसिन साहब लेट्स जस्ट गो ऑन दैट वन, उसमें ये था कि उन्होंने कहा था कि वो साले मिली थी, उन्होंने मेरा ख्याल नेशनलिटी अप्लाई करनी, उनको क्या इंग्लिश की जरूरत है कि नहीं? जी जी बिल्कुल, आपको इंग्लिश की ज़रूरत है, आपको लेवल B1 करना पड़ेगा और लाइफ इन द यूके टेस्ट दोनों रिक्वायर्ड हैं फॉर नेशनलिटी के लिए, उसमें ये है कि उसमें कोई एग्जेम्पशन नहीं है, ये दोनों आपको करने पड़ेंगे। ठीक है, एक और कॉल आ रही है, शामिल करते हैं। हेलो वेलकम टू लीगल मैटर्स। हेलो हेलो जी, कौन कहाँ से? हेलो भाई, मैं वसीम अब्बास बोल रहा हूँ, मैंने अभी पहले कॉल की थी जी वसीम अब्बास साहब, मेरे उन्होंने क्वेश्चन का आंसर दिया था जी भाई ने ये शो में, तो मैं थोड़ा सा जो उनसे क्लियर करना चाहता हूँ, पॉसिबल आपके मेरी कॉल उनको ट्रांसफर कर दें? और जी जी, आप प्रोग्राम में, ये ऑन लाइव प्रोग्राम, आप अब्बास साहब बताएं ना आपका क्वेश्चन जो हमारे पास आगे, क्या क्लैरिफाई करना चाहते हैं? वो ये था कि मैंने जो एप्लीकेशन जो अपील है ना, वो अपील मैंने सबमिट कर दी हुई है। ओके ओके, वो अपील मैंने सबमिट कर दी हुई है उनको, अगर तो आप विड्रॉ भी कर सकते हैं,
ہاں جی اپیل میں نے سبمٹ کر دی کیونکہ وہ میرے سولیسٹر نے مجھے یہ بتایا تھا کہ آپ کو یہ یہ گراؤنڈس لینی ہے, یہ چیزیں تھی جو کہ ہم سے مسٹیک ہوئی تھی, بعد مسٹیک ہم نے کی تھی. وہ ٹھیک ہے میرے بھائی. تو اس میں ابھی ہمیں کیا نام ہے کہ ابھی اپیل وڈرا کرنے کی تو ضرورت نہیں پڑے گی. نہیں نہیں, آپ کے سولیسٹر کو زیادہ پتا ہوگا چونکہ اس کو اس کے پاس فل انفارمیشن ہے, وہ آپ کو میرٹ بتا سکتے ہیں کہ آپ کا کیس کتنا اسٹرانگ ہے. اگر تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کورٹ میں جا کے یہ جو اپیل ہے وہ ون کر سکتے ہیں تو پھر ان کی آپ ایڈوائس کو فالو کریں, اس پہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بھائی صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ کو جواب مل گیا ہے بیکاز آئی تھنک یور سولیسٹر نوز بیٹر. آپ کو اسی نے گراؤنڈز بنائے ہیں اپیل کے بیسس پہ, آئی تھنک یو شوڈ ٹرسٹ دیم اینڈ گو ود ہم. Let's move on to, I think Amir sahab ka to pata, let's move on now on article. جی جی, ان کی اپیل الاؤڈ ہوئی تھی 3-4 ہفتے پہلے. انہوں نے پوچھا تھا کہ کیا مجھے رپورٹنگ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. اس میں یہ ہے کہ ڈفرینٹ چیزیں ہو سکتی, ہو سکتا کہ ہوم آفس اس کے خلاف ان کے پاس جو ہے نا ٹائم ہوتا ہے, ہو سکتا کہ اس کے خلاف جو ہے نا وہ اپیل کر دیں اپر ٹرائیبونل میں یا ٹو دا فرسٹ ٹیئر ٹرائیبونل. اکثر آج کل زیادہ تر وہ یہی کرتے ہیں کہ جتنی بھی اپیلیں آرٹیکل 8 پہ الاؤ ہو رہی ہیں موسٹلی ان کے خلاف جو ہے نا وہ اپیل کر دیتے ہیں. سو دیر از اے پاسبلٹی کہ انہوں نے اپیل کر دیں یا کر دی ہو, ان کو پتا چل جائے گا. لیکن ان کو چاہیے کہ اگر رپورٹنگ کر رہے ہیں تو رپورٹنگ کرتے رہیں جب تک ان کو وہ پاسپورٹ کنفرمیشن نہیں آ جاتی. بالکل صحیح. اور خالد صاحب, یہ جو خالد صاحب کی جو کال آئی تھی 5 ایئرز اگو, ان کے وہ میرا خیال وہ خود اسٹوڈنٹ ہیں اور بچے جو ہے نا وہ 3 بچے ہیں, 5 سال سے رہ رہے ہیں, وہ نیشنلٹی کا پوچھ رہے ہیں. ایسے سرکمسٹانسز میں بچوں کو نیشنلٹی نہیں مل سکتی. نیشنلٹی مل سکتی ہے اگر بچے یہاں پہ بورن ہوئے اور 10 سال UK میں گزارے ہیں تو پھر وہ بچے انٹائٹل ہیں نیشنلٹی کے لیے. اگر بچے یہاں پہ پیدا نہیں ہوئے ہیں تو پھر جب تک آپ کو اسٹیٹس نہیں ملے گا بچے نیشنلٹی ڈائریکٹ اپلائی نہیں کر سکتے. سو دس از مائی آنسر. اوکے, لیٹس جسٹ گیٹ اے کال بھی آ رہی ہیں تو لیٹس جسٹ موو آن ٹو دی جو لیڈی کی جو کال آئی تھی, 15 سال سے یہاں رہ رہی ہیں. لے لیں اینڈ لیٹس جسٹ کوئکلی آنسر دیٹ ون. 15 ایئرز شی ہیز بین لیونگ ان یو کے. کال لیں. یہ لیٹس آنسر دس ون. 15 ایئرز شی ہیز بین لیونگ ان یو کے. ہاں, ان کے پاس ڈسکریشنری لیو ہے میرے خیال میں. وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی ہے, میرا خیال نہیں. رول یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ آپ کو ڈسکریشنری لیو مل جائے 3 سال کی تو پھر آپ کو 5 سال یہاں پہ یو کے میں 6 سال گزارنے پڑتے ہیں, پھر اس کے بعد نیشنلٹی کے وہ آپ انڈیفینٹ لیو کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اگر نئے رول میں 2.5 سال ملی ہیں تو پھر آپ کو 10 سال یہاں پہ کرنے پڑیں گے. کوئی شارٹ کٹ اس میں نہیں ہے. Hello. ٹھیک ہے, آئی تھنک دیٹ واز دا لاسٹ کال اینڈ اٹ وازنٹ کم تھرو. وہ آئی بی نہیں, جسٹ لائک کوئکلی شی سیڈ ہیلو ہوز کالنگ. ہیلو, ہائی, یور آن لیگل میسج, کین وی ہیو یور نیم اینڈ یور کوسچن پلیز کوئکلی. میرا کوسچن یہ ہے کہ میں ایکچولی بہت تو برٹش ہوں, لیکن میں سے کچھ مہینے پہلے میں سویڈن موو ہو گیا تھا. اوکے, سویڈن جا کے اوبیسلی وہاں پہ میں نے ایک جگہ پہ کام شروع کیا, اور میں نے اپنی فیملی جو پاکستان میں تھی, میری وائف اور میرا بچہ, میں نے ان کو سویڈن میں ہی بلا لیا تھا. اوکے, سویڈن میں پہلے انہوں نے 6 منتھ کی انٹری دی تھی. ٹھیک ہے, اس کے بعد انہوں نے ان کو 5 سال کا, کیونکہ وہ ایز اے ایو سٹیزن مجھے کاؤنٹ کر کے انہوں نے 5 سال ان کو ای اے ممبر کا, فیملی ممبر کا کارڈ دونوں کو ایشو ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, لیکن اب میں واپس آ رہا ہوں ادھر انگلینڈ میں. اوکے, تو کیا ان کو وہاں سے ویزا لگوانے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ کوئی جو سولیسٹر ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ ویسے ہی آ سکتے ہو, آپ کو ویزا لگوانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کئی کہتے ہیں کہ نہیں, آپ کو وہاں سے ویزا لگوانا پڑے گا. اگر وہاں سے ویزا لگوانا پڑے تو اس کی کیا ان کی وہ ہوتی ہیں جو ریکوائرمنٹس, یا کیا ٹائم لمٹس کیا ہوتی ہیں؟ بس یہ کوسچن تھا. تھینک یو. اوکے, شکریہ آپ کا کال کا. جی جی, ایسے لوگ جن کا اگر وہ ای یو سٹیزن ہے اور ان کا جو ہے نا وہ ریلیشن شپ جو ہے نا وہ پروو ہو چکی ہے اور وہ ڈپینڈنٹ ہے, تو پھر ایسے سرکمسٹانسز میں, وہ شون مکارتھی کا کیس لا آیا تھا, ایسے سرکمسٹانسز میں اگر آپ ان کے ساتھ ٹریول کر رہے ہیں تو ایسے سرکمسٹانسز میں آپ کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے, آپ ایسے یہاں پہ یو کے میں آ سکتے ہیں. تھینک یو خالد. اسیم رن آف ٹائم, ویوزن سے یہ کہتے کالنگ تو بہت سارے آ رہے ہیں, اسٹل ریسیونگ کالز بٹ وی کانٹ ٹیک اینی فردر کالز بیکاز وی رن آف ٹائم.
तो यही हमारी कोशिश यही थी टू गिव यू जेनेरिक इन्फॉर्मेशन। अगर आप चाहते हैं मज़ीद और इन्फॉर्मेशन डिस्कशन करने की तो आप हमें कॉन्टैक्ट करें थ्रू द कंट्रोल रूम, टेक आवर टेलीफोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर्स, ई मेल्स, फिर इंशाल्लाह हम आपको कोशिश करेंगे आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन दे। But like we said, ये जो प्रोग्राम होता है इज बेस्ड ऑन इमिग्रेशन लिटिगेशन एंड रिप्रेजेंटेशन। इसके अलावा वे नॉट गोना बी डिस्कसिंग एनी अदर मैटर्स। बहुत सारे लोगों ने कॉल्स करी थी एंड दे वर नॉट रिलेवेंट टू आवर प्रोग्राम, तो प्लीज़ आप इसे माइंड अपने माइंड में रखा करें। This is a legal show and that's what we're going to be discussing. And inshallah, next week we're going to be back on this program discussing all the legal issues. So we will be talking about the entrepreneurial tier two. Yeh hamare topical issues honge for next week's program. So aap apna khayal rakhein, main aindhe ki ijazat hai, myself and my colleague, and keep watching Legal Matters.